हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट से संबंधित आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और दोस्तों, एक बार वीडियो को लास्ट तक कंप्लीट देखें। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखोगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर स्टैंड टाइपिंग टेस्ट से संबंधित ये 12 पॉइंट हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। आपको इनके सभी जवाब कंप्लीट मिलेंगे। फर्स्ट पॉइंट है, टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश दोनों में करनी होगी या नहीं। दोस्तों, आप सभी को टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश दोनों में करनी होगी। ये कन्फर्म है कि आपकी टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी। पॉइंट नंबर 2, टाइपिंग टेस्ट में कितना टाइम मिलेगा। दोस्तों, आपको टाइपिंग टेस्ट करने के लिए टोटल 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपको 5 मिनट हिंदी की टाइपिंग करनी होगी और 5 मिनट इंग्लिश की टाइपिंग आपको करनी होगी। और पहले आपकी टाइपिंग हिंदी की होगी, उसके बाद आपकी टाइपिंग इंग्लिश की होगी। पॉइंट नंबर 3, बैक स्पेस चलेगा या नहीं। दोस्तों, आपके टाइपिंग टेस्ट में फुल बैक स्पेस चलेगा। पॉइंट नंबर 4, टाइपिंग टेस्ट स्पीड कितनी चाहिए। दोस्तों, आपको टाइपिंग टेस्ट करने के लिए हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट टाइप करने हैं। दोस्तों, आपको 1 मिनट में 25 वर्ड लिखने हैं और इंग्लिश में 30 वर्ड प्रति मिनट आपको टाइप करने हैं, यानी 30 वर्ड 1 मिनट में आपको टाइप करने हैं। पॉइंट नंबर 4, हिंदी में कौन सा फॉन्ट मिलेगा टाइपिंग करने के लिए। दोस्तों, आपको हिंदी में 2 फॉन्ट दिए जाएंगे, कुर्ती देवी और मंगल। और दोस्तों, मंगल फॉन्ट में 2 फॉन्ट होते हैं। एक फॉन्ट होता है इनस्क्रिप्ट, दूसरा होता है रेमंटन गिल। जैसा आप टाइपिंग करना चाहोगे उस फॉन्ट पर आप टाइपिंग कर सकते हो। मंगल पर कर सकते हो या इनस्क्रिप्ट पर कर सकते हो, और या रेमंटन गिल पर या कुर्ती देवी पर। दोस्तों, आप जोन से फॉन्ट पर टाइपिंग करना चाहोगे उस पर आप टाइपिंग कर सकते हो। पॉइंट नंबर 6, इंग्लिश में आपको कौन सा फॉन्ट मिलेगा। दोस्तों, इंग्लिश में सभी फॉन्ट एक समान होते हैं, लेकिन आपको टाइम्स न्यू रोमन पर टाइपिंग करनी होगी। पॉइंट नंबर 7, टाइपिंग कैसे होगी। दोस्तों, आपकी जो टाइपिंग होगी वो ऑनलाइन होगी। एक सॉफ्टवेयर पर आपकी टाइपिंग होगी, कंप्यूटर बेस आपकी टाइपिंग होगी, यानी आपकी कंप्यूटर पर टाइपिंग होगी, जिसमें पैराग्राफ आपके सामने होगा और नीचे आपको वो टाइप करना होगा। बराबर में आपकी स्पीड और टाइम चलता रहेगा। पॉइंट नंबर 8, कितने गलत वर्ड माफ होंगे। दोस्तों, आपको एक्यूरेसी 15% की आपको छूट दी जाएगी। आपको 85% एक्यूरेसी लानी होगी टाइपिंग टेस्ट पास करने के लिए। पॉइंट नंबर 9, पैराग्राफ कैसा आएगा। दोस्तों, पैराग्राफ इजी, बहुत इजी पैराग्राफ आएगा। आप टाइपिंग आराम से कर लोगे अगर आप अच्छे से तैयारी करके जाओगे। बहुत ही इजी पैराग्राफ आएगा। न्यूमेरिक वर्ड काफ़ी कम मिलेंगे देखने को, आपको टोटल अल्फ़ाबेट की मिलेगी, यानी नाम ऐसे ही मिलेंगे। जन्म तिथि वगैरह कुछ भी मिलने वाला नहीं है, बहुत ही कम 1-2 वर्ड आ सकता है। पॉइंट नंबर 10, स्पीड क्या देखी जाएगी, ग्रोथ या नेट। दोस्तों, आपको कोई भी स्पीड नहीं बताई जाएगी, बस आपको ये दिखाया जाएगा कि आपने 32 की स्पीड इंग्लिश में लाए हो और 26-27 की स्पीड हिंदी में लाए हो। आपको ये नहीं दिखाया जाएगा कि आपकी ये ग्रोथ स्पीड है या नेट स्पीड है। पॉइंट नंबर 11, रिजल्ट का पता कैसे लगेगा टाइपिंग के। दोस्तों, टाइपिंग के रिजल्ट का पता आपको बाद में यूपी ट्रिपल एस सी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर बताएगा कि किन किन बच्चों के टाइपिंग टेस्ट पास हुए हैं। वहां पे तो आपको सिर्फ ये बता दिया जाएगा कि बाद में स्क्रीन पर सामने आ जाएगा कि आपने इसमें हिंदी में 32 वर्ड या इंग्लिश में 35 वर्ड की स्पीड आपकी आई है। पॉइंट नंबर 12, बेस्ट टाइपिंग सॉफ्टवेयर कौन सा है। दोस्तों, आपको हम एक बेस्ट टाइपिंग सॉफ्टवेयर बताएंगे। दोस्तों, आप टाइपिंग मास्टर पर टाइपिंग करते होंगे, जिसमें काफ़ी कम पैराग्राफ दिए गए हैं,
काफ़ी कम एक्सरसाइज हैं जिसकी वजह से आपकी टाइपिंग अच्छी नहीं हो पाती। तो दोस्तों आप सोनी टाइपिंग ट्यूटर पर टाइपिंग कर सकते हो। उसमें इंग्लिश आपको बिल्कुल फ्री दी जाएगा और हिंदी आप पैसे देकर खरीद सकते हो। दोस्तों इसमें आपको 300 से 400 के आसपास एक्सरसाइज मिलेगी इंग्लिश की, जो आपको बिल्कुल फ्री में होगी। आप इसको यूज कर सकते हो। तो आपको हमारे द्वारा ही दी गई जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें।